अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मोहम्मद अब्दुल हकीम। 7H न्यूज़ में आपका इस्तकबाल है। डबीलपुरा पुलिस स्टेशन हुदूद में याकूतपुरा रेलवे स्टेशन, डबीलपुरा रेलवे स्टेशन का कॉर्डन सर्च किया गया, जिसमें इंस्पेक्टर रैन बाजार मोहम्मद जावेद और एडिशनल इंस्पेक्टर और दूसरों ने कॉर्डन सर्च किया। आइए देखते हैं हमारे नुमाइंदे अकरम की ये रिपोर्ट। आज शाम में पूरे 7 बजे से लेके 10 बजे तक पूरा डबीलपुरा याकूतपुरा रेलवे स्टेशन में अपने पुलिस की स्पेशल टीम लेकर पूरे रेलवे ट्रैक पे अपन चेक किया था और सर्चिंग किया था। रिसेंटली जो पैसेंजर्स जा रहे थे, पैसेंजर व्हीकल्स, एक्सप्रेस व्हीकल्स जो जा रहे थे, उसके ऊपर तालाब कट्टे से पत्थरा फेंक रही और उसमें जो पैसेंजर्स इंजरी हो रही है बोल के कंप्लेंट्स आ रहे थे। इस सिलसिले में हमने रेड करके जो सस्पिशियस पर्सनस जो रेलवे ट्रैक पे बैठे हुए हैं, बाजू बाजू खड़े हैं, वो लोगों को एक 18 मेंबर्स को ला लिए, उनका प्रॉपर वेरीफाई करके उनको काउंसलिंग करके भेज रहे। ऐसी एक टीम उप्पुगुड़ा और फलकनुमा में भी उधर किया। सर ये पान शॉप पे भी कुछ चेक करें? हाँ, वो चेक कर रहे हैं, जो भी है वो चेक करके ये कर। बोलो जी, इंडिया सिटी होटल को बोलो डायरेक्ट